आज हम लोगों ने यूट्यूब पर एक ऐसा यूट्यूब चैनल बनाया है जिसे आप लोग सोच भी नहीं सकते। तो वो चैनल कुछ मिस्टर इंडियन हैकर से मिलता जुलता चैनल है। तो आप लोग को हम लोग तो वीडियो चलो में उस एक ऐसी जगह पे हम पे लोग ले अभी जाएंगे फटाफट से जहाँ पे आप चलते लोगों हैं। ने वो कभी जगह सोचा आ ही भी नहीं गई है, होगा। बस हम लोग पहुंच गए हैं। यही वो जगह है जहाँ से आप लोग देख सकते हैं पूरा खाली पड़ा हुआ है। यहाँ पे कोई नहीं आ सकता है बट अभी कोई इस टाइम पे दिख नहीं रहा है। सारी तरफ पूरा खाली खाली दिख रहा है। हम लोग इस जगह पे जाने जा रहे हैं। ये कार खड़ी है, पता नहीं किसी की होगी, कोई आया होगा। और ये रहा इसका गेट। तो चलिए फटाफट से गेट को हम लोग ओपन करते हैं। हम लोग अंदर चलते हैं फटाफट से खोल के। ये गेट खुल गया गाइस, इसको बंद कर देते ताकि कोई आए ना। बस हम लोग अब पहुंच ही गए हैं अंदर। और ये रहा अंदर का कुछ ऐसा, अंदर से ये कुछ ऐसा दिखता है। काफ़ी डरावना लग रहा है इस जगह। गाइस अंदर तो देख रहे हैं, ये रहा अंदर का व्यू पूरा टूट गया है ऊपर से नीचे तक। और ये अलमारी ये भी टूट गई है। इसमें कोई रहता नहीं है, बस जानवर रहते हैं। पूरा तार वगैरह जाला वाला पड़ा है, सब सारा गंदा पड़ा है। अभी तो फ़िलहाल मैं अकेला ही यहाँ पे आया हूँ। गाइस इस जगह पे हम लोग जहाँ पे आए हैं, यहाँ पे तो हम लोग को अभी फ़िलहाल कुछ मिला नहीं। तो आज रात को हम लोग ट्राई करेंगे, देखते कुछ रहता है या नहीं। तो जब तक रात हो रही है, जब तक रात होने के लिए हम लोग इधर ही टाइम पास कर लेते हैं। इधर की आसपास की जगहों पर घूम लेते हैं, देखते हैं हम लोग। ये भी काफ़ी डरावनी जगह है। तो नेक्स्ट वीडियो इस घर में शायद हम लोग बनाएं। तो आसपास की जगह पे हमें कोई दूर दूर तक कोई इंसान भी नहीं नज़र नहीं आ रहा। मैं यहाँ पे अकेला ही आया हूँ क्योंकि अकेले आना सही रहता है। चलो अब रात होने के शाम भी हो गई, तो चलो चलते हैं बस कुछ ही पल। तो जैसे कि हम रात होने का वेट कर रहे थे, अब रात भी हो गई है। तो अब हम लोग धीरे धीरे उस जगह के आगे बढ़ते हैं। हमें काफ़ी अजीब अजीब आवाज़ें आ रही हैं इस जगह से, इसलिए बहुत डर लग रहा है। तो शायद मैं अकेले उस जगह पे ना जा पाऊँ। ये देखो, ये कुत्ते वगैरह सब बैठे हुए हैं, मुझे बहुत डर लग रहा है। तो इसलिए मुझे लगता है कि मुझे वहाँ पे जाना चाहिए या नहीं। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं। गाइस मैं तो कहता हूँ मैं जा रहा हूँ वापस रिटर्न। लेकिन अगर आप लोग थोड़ा सपोर्ट करेंगे तो मैं नेक्स्ट टाइम ज़रूर उस जगह पे जाऊँगा। अभी फ़िलहाल तो मुझे बहुत डर लग रहा है, तो इसलिए मैं वहाँ से रिटर्न आ जा रहा हूँ। उसके आगे से सीधा चला जाऊँगा, उसके अंदर नहीं जाऊँगा। जैसे कि इस वक्त जाना मेरे लिए सही नहीं लगता मुझे, इसलिए मैं उसके अंदर नहीं जाऊँगा गाइस। मैं उसके अंदर कर ही जाऊँगा क्योंकि बहुत डर लग रहा है। इसलिए कुछ दिख भी नहीं रहा है, मेरे पास अभी कुछ मौजूद भी नहीं है। तो मैं उसके आगे से निकल जा रहा हूँ, पीछे वाले रास्ते से। जैसे कि यहाँ जाना अभी सही नहीं है, खतरों से खाली नहीं है। मैं बाहर आ जाता हूँ उससे, फटाफट से बाहर आ गया गाइस। देख सकते हैं एक अंकल जा रहे थे, तो मैं उनके सहारे आगे चला गया। अब आप लोग बताएं कि मैं उसके अंदर जाऊँ या ना जाऊँ। अगर आप चाहते हैं मैं उसके अंदर जाऊँ तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब नहीं चैनल।